गाइस, कई लोग ये मानते हैं कि स्पेस में कोई आवाज नहीं होती, लेकिन ये आधा सच है। स्पेस में साउंड इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की फॉर्म में होती है, जिसे रेडियो वेव्स के जरिए सुना जा सकता है। तो चलिए सुनते हैं हमारे सोलर सिस्टम के प्लैनेट्स की कुछ आवाजें। शुरुआत करते हैं हमारे सूरज से। नंबर 2, मर्क्यूरी। नंबर 3, वीनस। नंबर 4, मार्स। नंबर 5, अर्थ। थैंक्स फॉर वॉचिंग।